हेलो एवरीवन, कुकिंग विद बख्शी चैनल पर आप सबका स्वागत है। नए साल की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप बहुत खुश रहें। आज हम बनाएंगे, सर्दी बहुत जोरों पर है, इतनी ठंड है, ना घर में बैठ पा रहे हैं ना हीटर के आगे बैठ पा रहे हैं। तो आज हम इस ठंड की वजह से बेसन का शीरा बनाएंगे, जो आप रात को सोते समय या खाना खा रहे हैं उसके साथ गरम गरम पिए तो आपको एकदम गर्मी आएगी और आप गर्म हो जाएंगे। बच्चे जिनको खांसी है, ज़ुकाम है, फीवर है, वो ये गरम गरम शीरा जरूर पिए। इसमें बेसन, बादाम, काली मिर्च ये डलेगा और ये गरम गरम ही आप पिएंगे। तो शुरू करते हैं, गैस ऑन करते हैं। और इसमें देसी घी डालेंगे। देसी घी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, 2 चम्मच जितना, 2 टेबल स्पून डालें। देसी घी डाल दिया है। अब इसमें 3 टेबल स्पून बेसन डालेंगे। थोड़ा सा और डाल देंगे। अब इसको हल्का सा भूनना है और इसमें हरी इलायची, बादाम और काली मिर्च ये पीस दी, ये भी इसके साथ डाल देंगे ताकि ये भी क्रंची हो जाए। को मीडियम पे हल्का हल्का भून के, जैसे भुन जाता है, ब्राउन हो जाता है, हल्का ब्राउन, आपको स्मेल आने लग जाएगी बेसन की भूनने की, तो आप इसमें बादाम, इलायची और काली मिर्च, उसको ज़्यादा नहीं बारीक करना, बस हल्का सा ग्राइंड करना है, बिल्कुल हल्का सा। और फिर वो, और इसमें आप घर के जितने भी मेंबर हैं उतनी कटोरी भर के पानी की डालें। जितने मेंबर हैं उतने ही ये कटोरी भर के आप इसमें डाल दें। और इसमें आप जैगरी डालें तो ज़्यादा बेहतर है, चीनी की वजह चीनी ना डालें, जैगरी डाल दें। और फिर चख के देख लें आप कि ठीक है कि नहीं है। मीठा अगर कम हो तो आप और भी डाल सकते हैं। इसको 10 मिनट उबलने देंगे ताकि ये अच्छी सी गाढ़ी होकर मिक्स हो जाए। जैगरी की ये भर के एक डाल दें, कड़छी, अच्छी बड़ी वाली कड़छी है, भर के डाल दें तो ये इसमें मीठा बिल्कुल बराबर आएगा। अब इसको उठा के दूसरी जगह रखेंगे, दूसरे चूल्हे पे। अब इसके साथ परोंठे बनाएंगे। वो मीठा है तो नमकीन परोंठे बहुत अच्छे लगेंगे इसके साथ। थोड़ा नमक डालेंगे, थोड़ी अजवाइन डालेंगे। सर्दी है, सर्दी में अजवाइन बहुत ज़रूरी है, इसलिए नमक, अजवाइन, हल्दी, पिंच हल्दी, पिंची मिर्ची, अगर कोई खाना चाहे तो डाले, नहीं तो नहीं, लेकिन इसका बहुत टेस्ट आएगा।
ये सर्दी का खाना है। ग्रीस करेंगे तवे को और अब इसमें परोठा डालेंगे। बहुत टेस्ट आएगा आपको, नमकीन परोठा और मीठी बेसन का शीरा। शायद आपने कभी खाया है कि नहीं पता नहीं, लेकिन अब आप खा के देखें तो कितना स्वाद आएगा। अजवाइन ज़रूर डालें, सर्दी है, सर्दी में अजवाइन बहुत अच्छी होती है। थोड़ा देसी घी लगा दे परोठों पर, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। करारे परोठे देसी घी वाले, और ये मीठी, ये नमकीन है, ये मीठा है, आपको बहुत टेस्टी लगेगा। और इसमें जैगरी नहीं डालते, जो चीनी डालना चाहे वो भी चीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन आजकल शुगर की सबको तकलीफ है तो जैगरी ज़्यादा अच्छी है। ये खाई भी जा सकती है, चीनी खाना हानिकारक। तो आप बनाएं, खाएं, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और फिर बताएं कि ये आपको कैसा लगा है। ओके, अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। बाय।